ये कफ फाइटर है, ओके लाइफ केयर की एक बेहतरीन प्रोडक्ट जो श्वसन तंत्र पर असरकारक है। यह कफ फाइटर से पहले श्वसन तंत्र के रोग और वह कैसे होते हैं ये जान लेते हैं। हमारे शरीर में कुछ अलग अलग तंत्र हैं, उनका कार्य अलग अलग होता है। इनमें से एक तंत्र है श्वसन तंत्र। शरीर को ऑक्सीजन सप्लाई करना इसका काम है। वातावरण का सीधा असर सबसे पहले इस तंत्र पर पड़ता है। आज के आधुनिक युग में मिलों, कारखानों और वाहनों के धुएं से वातावरण प्रभावित है। इस वातावरण से श्वसन तंत्र प्रभावित है। सिगरेट स्मोकिंग से भी वातावरण और श्वसन तंत्र प्रभावित होता रहता है। इसकी वजह से फेफड़ों का कैंसर होने का खतरा बढ़ रहा है। इस श्वसन तंत्र के और भी कुछ रोग हैं: कफ, सर्दी, जुकाम, अस्थमा, तपेदिक, ब्रोंकाइटिस। किसी व्यक्ति को सर्दी, जुकाम है, तपेदिक है, ऐसा व्यक्ति जब खांसता है या छींकता है तो उस समय कई सूक्ष्म ड्रॉपलेट वहाँ की हवा में बिखरते हैं। यह ड्रॉपलेट करीबन आधे घंटे तक हवा में तैरते रहते हैं। उस समय आसपास खड़े लोगों की सांसों में भी हवा के जरिए यह सूक्ष्म ड्रॉपलेट जा सकते हैं। या तो कोई व्यक्ति उस वातावरण से गुजरता है तब उसकी सांसों में वह ड्रॉपलेट जा सकते हैं। यह ड्रॉपलेट आसपास की चीज़ों पर भी गिरते हैं। इन चीज़ों को छूने से वह ड्रॉपलेट हाथों पर लगते हैं और ऐसे ही हाथों से मुंह, नाक को छूने से उन ड्रॉपलेट के साथ होने वाले बैक्टीरिया, वायरस श्वसन तंत्र में दाखिल हो सकते हैं। इस तरह संक्रमण फैलता है। पाचन तंत्र कमज़ोर हो, पाचन ठीक से ना होता हो तो बिना पचा हुआ खुराक समस्याएं पैदा करता है। इसकी वजह से वात, पित्त, कफ दूषित होते हैं। इनमें असंतुलन पैदा होता है। कफ में असंतुलन होने से श्वसन तंत्र प्रभावित होता है। शरीर में वात, पित्त, कफ होते हैं। यह अगर संतुलित है तो कोई समस्या नहीं होती, पर अगर यह असंतुलित हो जाए तो इसके लक्षण शरीर में किसी रोग के रूप में दिखाई देते हैं। वात, पित्त, कफ को संतुलित करेगा यह कफ फाइटर। श्वसन तंत्र में जमे हुए कफ को ढीला करके बाहर निकालेगा। कफ जमने की वजह से खांसी भी हो सकती है। यह खांसी से भी राहत देगा। बैक्टीरियल, वायरल, फंगल इन्फेक्शन में भी असरकारक है यह कफ फाइटर। पेट की तकलीफ़ें जैसे कि इरिटेबल बाउल सिंड्रोम, पेट में दर्द होना, अपच, भूख न लगना, कब्ज, गैस बनना, एसिडिटी, हृदय में जलन होना वगैरह में राहत देगा। अग्नि तत्व को बढ़ाकर पाचन को स्वस्थ करेगा यह कफ फाइटर। श्वसन तंत्र की बीमारी अस्थमा में सांस की नलियों में सूजन होती है। नलियों की पेशियां सख्त होती है। सांस मार्ग सिकुड़ने लगता है, जिससे सांस लेने में काफ़ी कठिनाई होती है। इसके साथ साथ सांस लेते समय आवाज़ आती है, सांस फूलता है, बार बार खांसी आती है, खांसी के साथ कफ बाहर नहीं आता, सीने में दर्द, घरघराहट की आवाज़ और जकड़न होती है, बेचैनी होती है। कफ फाइटर अस्थमा के इलाज में उपयोगी है। ब्रोंकाइटिस में संक्रमण के कारण श्वसन तंत्र में जो ब्रोंकियल ट्यूब होती है, जहाँ से होकर हवा अंदर बाहर आती जाती है, इस ब्रोंकियल ट्यूब में सूजन होने की वजह से हवा के अंदर बाहर आने जाने में दिक्कत होती है। ब्रोंकाइटिस दो तरह की होती है। एक्यूट ब्रोंकाइटिस जो कुछ थोड़े समय के लिए होती है। क्रोनिक ब्रोंकाइटिस लंबे समय तक रहती है। कफ फाइटर
ब्रोंकाइटिस के इलाज में भी उपयोगी है। टीबी ट्यूबरक्यूलोसिस बैक्टीरिया की वजह से होती है। यह एक संक्रामक बीमारी है। हवा के जरिए एक से दूसरे इंसान में फैलती है। अगर इसका सही इलाज ना किया जाए तो यह पूरे तंत्र को नष्ट कर देती है। टीबी में भी राहत दे सकता है यह कफ फाइटर। इसके अलावा और भी बहुत सारे फ़ायदे दे सकता है यह कफ फाइटर। वह सारे फ़ायदे बताने पर यह वीडियो बहुत लंबा हो सकता है। यह सभी फ़ायदे कफ फाइटर में जो औषध है इसकी वजह से मिलेंगे। इन औषधों का उपयोग श्वसन तंत्र की बीमारियां ठीक करने के लिए सदियों से हो रहा है। यहाँ मैं कहना चाहूँगा, सांसें चलती है तो जीवन चलता है। सांसें आपके जीवन की रक्षक है और कफ फाइटर आपकी सांसों का रक्षक है। आपकी सांसों की रक्षा करने के अलावा यह कफ फाइटर एक्स्ट्रा इनकम का जरिया बन सकता है। आपके सपने पूरे कर सकता है। आपके सपने पूरे करने के लिए भी फाइट कर सकता है यह कफ फाइटर। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी दबाइए ताकि आपको आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका आभार, शुक्रिया, थैंक यू।